ये स्मार्ट बेड अब खुद ही रोकेगा खर्राटे। क्या आप खर्राटों से परेशान हैं? क्या आप खर्राटे रोकने के सारे उपाय कर चुके हैं? अगर हाँ, तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अब खर्राटे रोकने के लिए आ गया है नया स्मार्ट बेड जो खुद ही एडजस्ट हो जाएगा और रोकेगा आपके खर्राटे। जानिए क्या खास बात है इस बेड की। अमेरिका की एक कंपनी ने एक स्मार्ट बेड विकसित किया है जो आपके खर्राटे रोकने और अच्छी नींद के लिए अधिकतम आरामदेह स्थिति के लिए खुद से एडजस्ट हो सकता है। किसने लॉन्च किया ये बेड? लॉस वेगास में CES व्यापार शो में स्लीप नंबर ने इस स्मार्ट बेड को पेश किया। यह खुद से एडजस्ट हो सकता है जिससे दोनों साथियों को पूरी रात आराम से सोने में मदद मिलेगी। अमेरिका आधारित कंपनी सेलेक्ट कंफर्ट की CEO शेली बाच ने यह स्लीप नंबर गद्दा पेश किया। उन्होंने कहा कि आज हम इस बेड को पेश करते हुए उत्साहित हैं जो एक क्रांतिकारी प्रोडक्ट है। यह इस चीज को फिर से परिभाषित करेगा कि लोग अपने बिस्तर से क्या चाहते हैं। बेड के अंदर 2 एयर चैम्बर हैं जिनके जरिए यह खुद को एडजस्ट करता है।